کشمیر جل رہا ہے، یہ ایک جملہ ہوتا تھا جو پاکستان کی دیواروں پہ لکھا ہوتا تھا، جو پاکستان کے اخباروں میں چھپا ہوتا تھا، جو پاکستان کی ٹیلی ویژن سکرینوں پہ چل رہا ہوتا تھا، کیونکہ پاکستان کی آرمی بھارت کے جموں کشمیر کے اندر ٹیررسٹ بھیجتی تھی اور لاکھوں کروڑوں ڈالرز کا اسلحہ بھیجتی تھی اور پتھر بازی کے لیے اور دہشت گردی کے لیے اب تک اگر کہا جائے تو کچھ بلینز ڈالر پاکستان نے خرچے ہوں گے تو غلط نہیں ہوگا، اور اس کا جو اینڈ ریزلٹ ہوتا تھا وہ پاکستان میں دیواروں پہ لکھا ہوتا تھا، کشمیر جل رہا ہے۔ یہ صرف میں نے ہی نہیں دیکھا، پاکستان کی سبھی عوام نے دیکھا، لیکن آج سوشل میڈیا پہ کشمیر جل رہا ہے تو یہ ہے ایفیلیٹڈ پاکستان کے سو کالڈ آزاد کشمیر کے بارے میں۔ اور سوشل میڈیا پہ اس وقت آپ چلے جائیے اور آپ کو بے تحاشا ایسی پوسٹیں مل جائیں گی، صرف پوسٹیں نہیں، فائرنگ ہو رہی ہے کشمیر کے مختلف علاقوں میں، پاکستان آکوپائڈ جموں کشمیر کے علاقوں میں۔ اور اس کو میں نے سب سے پہلے جو نوٹس کیا وہ پاکستان کے ایک نامور بیرسٹر سلمان اکرم راجہ، جو عمران خان کے وکیل بھی ہیں اور ان کی پارٹی کے سرکردہ لیڈر بھی ہیں، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ بھی ہیں، ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ میں نے ایک سیریز دیکھی اس طرح کے ایونٹس کی جو اس وقت پاکستان کے پاس یا پاکستان کے کنٹرول یا پاکستان آکوپائڈ جموں کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے۔ اب پاکستانی تو اس کو آزاد کشمیر کہتے ہیں، لیکن کتنا وہ آزاد ہے اب کشمیریوں کو بھی اور پاکستانیوں کو بھی سمجھ آ رہا ہوگا کہ یہ کتنا آزاد ہے۔ کتنے بندے زخمی ہوئے؟ چار بندے ہمارے شہید ہو چکے ہیں اور درجنوں زخمی ہو چکے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات آزاد کشمیر جو ان کے فارمولہ طے ہو چکا ہے، جو فیصلہ ہو چکا ہے اس کے مطابق، آئین کے مطابق ہمیں بھی سہولیات ہیں۔ یہ بتائیں آپ سیدھے شل مارے یا فائر مارے؟ اسٹیٹ فائر مارے۔ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، لوگ نوٹیفیکیشن کو دیکھ کے خوشی سے جا رہے تھے، تو یہاں ایف سی والوں نے فائر مارے ہیں کسی بندے کو، دو بندوں کو، اس کے بعد یہ شیلنگ شروع کر۔ ایف سی یہاں تک پہنچی کیسے ہے؟ ایف سی پہنچی کیسے ہے یہاں تک؟ یہ ہیلی کاپٹر کے اوپر آپ کے سامنے آئی ہے، ہیلی کاپٹر جو آئے تھے، ہیلی کاپٹر جو آئے۔ اس وقت آپ دیکھ سک رہے ہیں پورا امن مظاہرین تھے، لیکن انہیں مشتعل کیا گیا ہے۔ چاچو کیا ہوا ہے نیچے؟ آنسو گیس پھینکی ہے۔ آپ پورا امن تھے؟ پورا امن تھے، سب پورا امن تھے۔ یہ اس وقت کے جی یہ تازہ ترین صورتحال ہے مظفرآباد، یہاں کیپٹل ٹیریٹری آزاد کشمیر کی کیپٹل سٹی میں ایک دفعہ پھر سے جو ہے وہ مظاہرین اور پولیس کے درمیان شیلنگ کا تبادلہ شروع ہو چکا ہے۔ اور یہاں پہ ہم موقف لینے کی کوشش کرتے کہ آخرکار ہوا کیا ہے، چونکہ ابھی یہاں تک یہ محسوس کیا جا رہے ہیں شیلز۔ صورتحال بڑی گمبھیر ہے، صورتحال سخت گمبھیر ہے، یہاں پر لوگوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، اور ایک دفعہ اس آزاد کشمیر میں گولیاں چل رہی ہیں، ہیلی کاپٹر پاکستان آرمی کے اتر رہے ہیں، رینجرز کی گاڑیاں داخل ہو رہی ہیں، اور یہ منظر سلمان اکرم راجہ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ پیش کر رہے ہیں۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں سانس نہیں لیا جا رہا، کھیلیں گے کھیلیں گے نیچے، آنکھوں میں سے آنسو بھی آ سکتے۔
मैं यहाँ पे एक वजाहत करूँ, जब एक जर्नलिस्ट होने के नाते मैंने सलमान अकरम राजा के ट्विटर अकाउंट को मजीद रिसर्च किया तो मुझे अंदाजा हुआ उनके दो ट्विटर अकाउंट हैं। अब मैं ये नहीं कह सकता कि जिस ट्विटर अकाउंट पे इस वक्त कश्मीर जल रहा कि टाइम लाइन चल रही है वो वही सलमान अकरम राजा हैं जो असल वाले सलमान अकरम राजा हैं, क्योंकि दोनों ट्विटर अकाउंट हज़ारों फॉलोअर्स उनके हैं। क्योंकि इस वाले सलमान अकरम राजा के ट्विटर अकाउंट पे जो कश्मीर जल रहा की टाइमलाइन चला रहे हैं उसके भी 67,000 से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं और ब्लू टिक है। और जो मैं नीचे जा के देखता हूँ, बहुत नीचे जा के देखता हूँ या इवन ऊपर की कुछ पोस्ट को भी देखता हूँ तो उसमें वो इमरान खान की हमायत की बातें भी कर रहे हैं, तरीके इंसाफ की हमायत की बातें भी कर रहे हैं। इसके साथ साथ उनका एक और अकाउंट है जिसमें कश्मीर की टाइम लाइन तो नहीं चल रही मगर उसमें इमरान खान की रहाई की बातें हैं, पीटीआई की राइट्स की बातें हैं। लगता यही है कि ये वाला अकाउंट भी सलमान अकरम राजा के साथ मंसूब है, असल वाला अकाउंट है, उनकी कोई टीम चला रही है और ये अकाउंट एक कश्मीर की टाइमलाइन चला रहा है। और सिर्फ मैं सलमान अकरम के जो ट्विटर हैंडल की बात ही नहीं कर रहा, बहुत सारे इस वक्त सैकड़ों बल्कि हज़ारों ट्विटर हैंडल्स हैं जो मुजफ्फराबाद से, रावलाकोट से, जो पाकिस्तान के नाम नेहाद आज़ाद कश्मीर से इस वक्त चल रहे हैं, पाकिस्तान से चल रहे हैं, बड़े बड़े नामी ग्रामी लोग, बहुत बड़े बड़े शायर, बहुत अहम सहाफ़ी जिनमें यूसुफ सईद का नाम है, सलमान गिलानी का नाम है, बहुत ही उम्दा शायर अहमद फरहाद का अकाउंट है। मैं अहमद फरहाद के एक बहुत ही रीसेंट स्टेटमेंट की आपको झलकी दिखाता हूँ जो उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पे जो कुछ इस वक्त पाकिस्तान के नाम नेहाद आज़ाद कश्मीर में हो रहा है वो आपको दिखाता हूँ कि अहमद फरहाद क्या कहते हैं। सुन लीजिए उनकी बात। अस्सलाम वालेकुम जी, मुजफ्फराबाद शहर में इस वक्त रात के 2:30 बज रहे हैं और रात के 2:30 बजे सूरत हाल ये है कि मुजफ्फराबाद शहर मुकम्मल तौर पर रियासती मशीनरी से और हकूमती एहलकारों से या हकूमती अरकान से खाली है और शहर में सारे सरकारी दफातर को ताले लगे हुए हैं और शहर मुकम्मल तौर पर मुजाहरीन के रहमो करम पर है। शहर के अंदर सिक्योरिटी फोर्सेज भी नहीं है, पुलिस भी नहीं है, फ़ौज भी नहीं है और रेंजर्स भी नहीं है और शहर बिल्कुल जो है वो मुजाहरीन के रहमो करम पर है। जहाँ तक शहादतों की बात है तो मेरी जो मुसद्दिका इतलात हैं CMH के अंदर से जो मुझे इतलात मिली, डॉक्टर्स के ज़रिए मुझे जो इतलात मिली वो ये है कि शहर के अंदर जो है मुख्तलिफ जगहों पर जो क्लैशेज़ हुई, ख़ास तौर पर जो गोजरा में क्लैश हुआ, जो जो रेंजर्स दाखिल हो रही थी पाकिस्तान रेंजर्स मानसेर और कड़ी हबीबुल्ला वाली साइड से मुजफ्फराबाद के अंदर, तो जब वो शहर के अंदर दाखिल हो रही थी और उनके मुजाहरीन के साथ जब झड़पें हुई और डेडली क्लैशेज हुई तो उसमें जो है वो काफ़ी ज़्यादा शहादतें हुई और कुल मिलाकर शहर में इस वक्त तक 13 शहादतें हो चुकी हैं, जबकि दर्जनों जो लोग हैं वो शहर के अंदर इस वक्त शदीद ज़ख्मी हैं और यूँ कहा जा सकता है कि शहादतों में जो है वो इजाफा हो सकता है। लेकिन अभी तक जो वरसा को लाशें सौंपी गई हैं वो तकरीबन 4 लाशें जो हैं वो वरसा के हवाले की गई हैं। जहाँ तक अवामी एक्शन कमेटी की बात है तो रात के इस वक्त तक यानी कि 2:30 बजे तक अवामी एक्शन कमेटी ने कोई बात नहीं की मुजाहरीन के साथ और अवामी एक्शन कमेटी जो है वो निकल कर शहर में किसी से मुलाकात करने के लिए चली गई है और कहा यह जा रहा है कि हुकूमत ने हाथ खड़े कर दिए हैं और अवामी एक्शन कमेटी जो है वो दरअसल जो है वो जो बाला दस्त कुव्वत है यानी कि फ़ौज के साथ मुजाकरात या बात करने के लिए गई है ताकि उसके बाद वो किसी लायामल का ऐलान करें या कोई हतमी बात जो है वो मुजाहरीन को बता सके। और चूंकि इस वक्त तक लगता नहीं है कि वो वापस आएंगे या रात में कोई बात करेंगे, लिहाजा कभी इम्कान ये है कि जो शहदा की नमाज जनाजा है वो कल यूनिवर्सिटी ग्राउंड ईदगाह में होगी और जो लायामल है आइंदा का वो भी जो है वो कल बताया जाएगा। अब चूँकि मसला जो अवामी एक्शन कमेटी के दरपेश है वो ये है कि पहले मामला 3 मुतालबात तक था जिनमें से 2 तो मंजूर हो चुके थे यानी कि बिजली के टर्फ के हवाले से
और आटे पर सब्सिडी के हवाले से, लेकिन जो अशराफिया वाला मामला था, अशराफिया के मराद कम करने वाला, उस पर कोई फैसला नहीं हुआ था। लेकिन अब चूंकि शहर में शहादतें भी हैं और लाशें भी हैं और मकामी जो लोग हैं वो लाशों पर और शहादतों पर शदीद गम गुस्सा का जो है वो शिकार हैं, तो अब इनके लिए मसला ये है कि इसमें किस तरह से इस मामले को टैकल किया जाए और किस तरह से जो है वो आवाम को जो है इस हवाले से जो है वो एतमाद में लिया जाए। और अब ये सुबह ही मालूम पड़ेगा कि आवामी एक्शन कमेटी जो है बाकी मुतालबात के हवाले से क्या यकीन दहानियाँ लेकर आई है और वो लाशों के हवाले से या शहदा के हवाले से उनका लाया अमल क्या है या वो क्या ऐलान करती है। लेकिन शहर की सूरत हाल इस वक्त यह है कि शहर में अभी भी हज़ारों मुजाहरीन मौजूद हैं और कई मुजाहरीन जो हैं वो इर्द गिर्द के इलाकों में या शहर में अपने रिश्तेदारों या दोस्तों के पास जो है वो रात गुजारने के लिए चले गए हैं, जबकि एक बड़ी तादाद में जो मुजाहरीन दूसरे इलाकों से आए थे वो भी शहर से वापस जा चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद इस वक्त शहर के अंदर जो है वो 8 से 10 हज़ार मुजाहरीन जो हैं वो शहर में मौजूद हैं और वो इंतज़ार कर रहे हैं कि अवामी एक्शन कमेटी कब उन्हें आइंदा का जो लाए अमल है उसके बारे में बताए या कब कोई हतमी सूरत हाल जो है वो सामने आए। थैंक यू। आपने अहमद फरहाद की बात सुनी। यूसुफ सईद अपने अकाउंट पे भी वो सारे वीडियो क्लिप्स लगा रहे हैं जो आज के सोशल मीडिया की मौजूदगी की वजह से आसान हो गया दुनिया तक आवाज़ पहुंचाना। वो भी छोटे छोटे वीडियो क्लिप्स लगा रहे हैं किस तरह मुजफ्फराबाद में गोलियां चल रही हैं, किस तरह लोग वहाँ पे कत्ल हो रहे हैं, किस तरह वहाँ पे जनाजे निकल रहे हैं और किस तरह इस वक्त मुजाहिरीन बिफरे हुए हैं और वो मुजफ्फराबाद की सड़कों पे दाखिल हो चुके हैं। सिर्फ दिन के ही वीडियो क्लिप्स नहीं हैं, शाम के भी वीडियो क्लिप्स हैं और रात के भी वीडियो क्लिप्स हैं जो दिखा रहे हैं कि ये वाला कश्मीर अब किस तरह जल रहा है भारत की मदद के बगैर। जब मकबूजा कश्मीर में आग लगाई जाती थी उस वक्त पाकिस्तान पीछे होता था, इस वक्त जो पाकिस्तान के नाम निहाद आज़ाद कश्मीर में जो कश्मीर जल रहा है वाली कैफियत है वो भारत की किसी किस्म की मर्जी के बगैर हो रहा है, क्योंकि लोग जले भुने बैठे हैं। आज़ाद कश्मीर जिसको वो बेचारे अब समझ चुके हैं कि ये आज़ाद कश्मीर नहीं है, ये मकबूजा कश्मीर है, वो अब दिखा रहे हैं अपना गुस्सा क्योंकि उन पर पाकिस्तान आर्मी और रेंजर्स ने गोलियां बरसाई हैं और उनके जो मुतालबात थे उनके बड़े सादा से मुतालबात थे, उनके सीधे सादे मुतालबात थे कि आटे की कीमत को रेगुलेट कीजिए, बिजली की कीमतों को कम कीजिए। एक नोटिफिकेशन भी जारी हुआ आज़ाद कश्मीर की सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर पार्लियामेंट की तरफ से और उस नोटिफिकेशन के बाद वहाँ पे आर्मी घुसती है, रेंजर घुसते हैं, हेलीकॉप्टर से उतरते हैं और इसके साथ साथ 100 से ज़्यादा गाड़ियों की सूरत में घुसते हैं और किस तरह गोलियां चलाई जाती हैं ये अब आप कुछ मंजर देख लीजिए। कुछ ग्राफिक सीन्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, आप ये मंजर देख लीजिए कि किस तरह उन पे गोलियां बरसाई जा रही हैं, उनके लोग मर रहे हैं। जी सबको गोलियां लगी हुई हैं, सब लेके जा रहे हैं। ये भाई को गोली लगी है, बहुत चंद भाइयों को गोलियां लगी हैं गोजरे के मकाम पे। ये रेंजर ने सबको गोली मार दी है, वो नीचे भाई पड़े हुए उनको भी गोली लगी है, बहुत से भाइयों को गोलियां लगी हैं ये गोजरे मकान में। ये देखें ये भटसिंह के मुकाम है ना, ये भटसिंगा, ये सारा काफिला वापस होके भटसिंगा आके रुका हुआ है और आगे केपीके पुलिस की गाड़ियां हैं, वो आगे लगा रहे हैं गाड़ियों को और ये सारा काफिला पीछे तक है वो खड़ा हुआ है, लेकिन ये अपनी पोजीशन संभाले हुए हैं। लिहाजा तमाम भाइयों से गुजारिश है कि वो मुताद रहें, ये किसी भी वक्त ब्रडकोट चौकी दोबारा क्रॉस करने की कोशिश करेंगे। ये देख सकते हैं आप लाइव मनाजर हैं, काफिला आ गया, काफला देख लें, काफला देख लें, काफला आ गया, काफला आ गया टांगा स्टैंड से, शाह सुल्तान पुल से। ये पुल बने इनके लिए था। गेट के बिल्कुल सामने एक बॉडी के आगे इत्तेजाज हो रहा है।
जो कि सेंटर प्लेट का कुरैशी फैमिली का लड़का फौत हो गया, शहीद हो गया। इस वक्त किसी किस्म के कंफर्म्ड नंबर नहीं है कितने लोग मारे जा चुके हैं, कोई 4 कहते हैं, कोई 5 कहते हैं, मगर ये नंबर जो इस तरह की गोलियां बरसाई जा रही हैं इससे कहीं ज़्यादा होंगे। अब आज़ाद कश्मीर के लोगों का ये कहना है, यानी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर के लोगों का ये कहना है कि हमें सिर्फ आटे की कीमतें कम करने से या बिजली की कीमतें कम करने से सरोकार नहीं, हमें अपने राइट्स चाहिए, वैसे ही राइट्स चाहिए, वैसी ही तरक्की चाहिए जो भारत के जम्मू कश्मीर में हो रही है। अब ये आवाज़ उठ रही है, पाकिस्तान के झंडे उतारे जा रहे हैं। झंडे उतारे जाने पे अहमद फरहाद ने और दूसरे जर्नलिस्टों ने भी कहा कि कितने दुख की बात है कि ये पाकिस्तान का झंडा हम लोगों ने खुद लहराया था, अब हम इसको नीचे उतारने पे मजबूर हैं। पाकिस्तान का झंडा उतार दिया गया है कश्मीर की मयूर आवाम की जानिब से, झंडे जो है कश्मीर के लगाए जाएंगे। सूरत हाल बहुत गंभीर है। इस वक्त सैकड़ों हजारों छोटे छोटे वीडियो क्लिप्स चल रहे हैं ट्विटर पे, फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, और मैं उनमें से कुछ वीडियो क्लिप्स आपको दिखा रहा हूं जिसमें लोग कह रहे हैं कि हमारे ऊपर फायरिंग हो रही है। ये बहुत ही ओरिजिनल वीडियो क्लिप्स हैं, लोगों ने अपने अपने मोबाइल फ़ोन से बनाए हैं, जिसको बनाने के लिए किसी सरकार ने उनको नहीं कहा, क्योंकि जिस तरह की पीछे आवाज़ें आ रही हैं वो आवाज़ें बता रही हैं कि ये आम लोग हैं, पिसे हुए लोग हैं और ये वीडियो क्लिप्स इस वक्त बना रहे हैं। और इस वक्त ट्विटर पे जो आपको बड़े बड़े स्टेटमेंट्स नज़र आएंगे वो कुछ इस तरह के हैं, तमाम मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया कश्मीरियों के लिए आवाज़ नहीं उठा रहे। इसी तरह एक और चल रहा है, आज़ाद कश्मीर में आज सफ़े मातम सिर्फ उन शहदा के घरों में नहीं बिछने वाली बल्कि पूरे कश्मीर और दुनिया में जहां जहां कश्मीरी हैं उनके घरों में बिछेगी। बात मुतालबात से बढ़कर खून के हिसाब पर आ गई है। इस वक्त प्रोटेस्ट हो रहे हैं वर्ल्ड वाइड और लंदन यूके जहां पे पाकिस्तान के कंट्रोल आज़ाद कश्मीर की एक बहुत बड़ी कम्युनिटी बस रही है, वो पाकिस्तान एम्बेसी के बाहर इकट्ठी है। और यूं लगता है कि ये सिलसिला आने वाले दिनों में और आगे बढ़ेगा और शिद्दत अख्तियार करेगा। अब देखिए, ट्विटर पे ही एक तस्वीर के साथ, एक वीडियो क्लिप के साथ बहुत अहम स्टेटमेंट लगी है, कश्मीरी जनाजे उठा रहे हैं, कसूर सिर्फ अपना हक मांगना। यानी इस बैनर में, इस वीडियो क्लिप के साथ ये एक स्टेटमेंट है। एक और स्टेटमेंट देखिए जिसको पाकिस्तान हमेशा कहता रहा कि कश्मीर हमारी शहरग है, अब वही शहरग का नारा लगाने वाले कह रहे हैं पाकिस्तान की शहरग कश्मीर लहू लहान हो गया, पाकिस्तान की शहरग आज़ाद कश्मीर लहू लुहान हो गया। अब उसी नोटिफिकेशन के बारे में कश्मीरियों के इस वक्त बैनर्स चल रहे हैं, कश्मीरियों के साथ फिर धोखा, नोटिफिकेशन बोगस
اور لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، دوسری جانب رینجرز مظفر آباد اور گرد و نواح میں لوگوں پر تشدد اور طاقت کا استعمال کر رہے ہیں۔ بہت سارے اس وقت ویڈیو کلپس چل رہے ہیں، بہت ساری سٹیٹمنٹس چل رہی ہیں۔ سلمان اکرم راجہ کے ہی ٹویٹر اکاؤنٹ پہ ایک ویڈیو کلپ ہے اور اس میں لکھا ہوا ہے، برار کوٹ اور شوڑا کے درمیان رینجرز اور مقامی لوگوں کے درمیان شدید لڑائی جاری، رینجرز کی دوبارہ مظفر آباد کی طرف نقل و حرکت، عوام کا شدید پتھراؤ، رینجرز نے فائرنگ شروع کر دی۔ اب سلمان اکرم راجہ پاکستان کی پالیٹکس میں ایک بہت اہم نام ہے، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں، بہت ہی امپورٹنٹ وکیل ہیں، ایک زمانے میں انہوں نے نواز شریف کا مقدمہ بھی لڑا تھا، اب وہ عمران خان کا مقدمہ لڑ رہے ہیں، اور انہوں نے الیکشن میں بھی حصہ لیا تھا نواز شریف کے خلاف، اور یہ الیکشن ہار گئے تھے، انہوں نے اس کے خلاف رٹ بھی داخل کروائی ہوئی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کو ریگن سے ہرایا گیا تھا، اور ان کے سٹیٹمنٹ میں پوری جان ہوگی، کیونکہ تحریک انصاف بہرحال پاکستان کی اس وقت سب سے مقبول جماعت ہے۔ اب میں کچھ اور سٹیٹمنٹس کی طرف آتا ہوں۔ سلمان اکرم راجہ نے ہی لکھا ہے، ہوش میں آ جاؤ، آزاد کشمیر جل رہا ہے۔ سلمان اکرم راجہ کی ہی ایک سٹیٹمنٹ ہے، اب بہت ہو گیا، پاکستانیوں باہر نکلو، اپنے حق کے لیے، کشمیر کے لیے، عمران خان کی رہائی کے لیے۔ اس سٹیٹمنٹ سے یہ لگتا ہے کہ وہ اس بات سے موقع اٹھا رہے ہیں کہ ان کے لیڈر کو جس طرح پابندی سلاسل کیا گیا ہے، یا ان کی پارٹی پر جس طرح ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، وہ ان سب چیزوں کا بھی اس میں فائدہ لے رہے ہیں، اور یہ فائدہ لینا ان کا حق ہے۔ اسی طرح کی بہت ساری سٹیٹمنٹس آپ کو نظر آئیں گی ٹویٹر پہ۔ ایک ایسی ہی سٹیٹمنٹ ہے، یہ سری نگر نہیں ہے، مظفر آباد کے مناظر ہیں، شہباز شریف کی بھیجی اور انوار الحق اور وقار نور کی منگوائی رینجرز فورسز کی طرف سے شیلنگ کے مناظر، ہر طرف خون ہی خون۔ یہ سٹیٹمنٹ بھی ٹویٹر پہ سلمان اکرم راجہ کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جیسا میں نے کہا، وہاں پہ بہت سارے صحافی، چاہے وہ یوسف سعید ہوں، احمد فرہاد ہوں، سلمان گیلانی ہوں، سینکڑوں لوگ اس وقت ٹویٹر پہ، فیس بک پہ، انسٹاگرام پہ اور سوشل میڈیا پہ، یوٹیوب پہ یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اور عوام کو بتا رہے ہیں صورتحال، دنیا کو بتا رہے ہیں صورتحال، کہ اس وقت پاکستان آکوپائڈ جموں کشمیر، یا جس کو پاکستان آزاد کشمیر کہتا ہے، اس کا کیا حال ہے، اور وہ اب کتنا آزاد رہا ہے، پہلے بھی وہ کتنا آزاد تھا، اب وہ کتنا آزاد ہے۔ اس ساری صورتحال میں سلمان اکرم راجہ کے اس ٹویٹر اکاؤنٹ پہ میری جو ایک دم سے توجہ چند گھنٹے پہلے بنی تھی، وہ یہ تھی کہ سلمان اکرم راجہ نے امجد ایوب مرزا کا ایک ویڈیو ٹویٹ کیا تھا۔ اس ویڈیو میں امجد ایوب مرزا، جو اسکاٹ لینڈ میں رہتے ہیں، جن کے حوالے سے یہ مشہور ہے کہ وہ کشمیر کے ایکٹیوسٹ ہیں، اور وہ بھارت سے اوپنلی مدد مانگتے ہیں کشمیر، یعنی پاکستان کے آزاد کشمیر کی آزادی کے لیے، یہ ان کا اوپن موقف ہے، وہ کوئی ڈکا چھپا موقف نہیں رکھتے۔ ٹیگ ٹی وی پہ بھی میں ان کے چند بار انٹرویو کر چکا ہوں، آنے والے دنوں میں پھر ان کا ایک انٹرویو میں پیش کروں گا۔ جب سلمان اکرم راجہ نے امجد ایوب مرزا کا ویڈیو کلپ شیئر کیا، تو ان پر بہت سارے اٹیک ہوئے، ان سے کہا گیا کہ آپ بھارت کے ایک سپورٹر امجد ایوب مرزا کو کیوں اپنے ٹویٹر لائن پہ جگہ دے رہے ہیں۔ تو امجد ایوب مرزا نے ٹویٹر پہ کہیں پہ ایک اپنا ویڈیو شیئر کیا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مجھے بھارتی حکومت سے بھی گلا ہے کہ اتنی مشکل صورتحال میں بھارتی حکومت پاکستان کے کشمیریوں کو کوئی مدد فراہم نہیں کر رہی۔ انہوں نے اس گلے کا شدت سے اظہار کیا، اپنی ڈس اپوائنٹمنٹ کا اظہار کیا ہے۔ امید جو ہے نا وہ ہماری اب کم ہوتی چلی جا رہی ہے، اس لیے کہ ہمیں ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے بھارتی سرکار نے ہمارے ساتھ بے وفائی کی ہے، اور ہم نے بڑی محنت کی پچھلے 4-5 سال، ایک نیریٹو بلڈ کیا سو کالڈ آزاد کشمیر میں کہ یہ جو ہے بائی ڈیفالٹ ہم انڈین سٹیزن ہیں،
और बाय डिफॉल्ट ये जो POJK और गिलगित बल्तिस्तान का इलाका है ये भी भारत का हिस्सा है, जम्मू कश्मीर की रियासत का हिस्सा होने की वजह से। लेकिन अब हमारे लोग सवाल उठा रहे हैं, वो ये नहीं कह रहे कि भारत हमारे लिए आवाज उठाए, वो कह रहे हैं कि भारत हमारे लिए आवाज क्यों नहीं उठाई, उसने UN में क्यों नहीं गया, पाकिस्तान के एम्बेसडर को दिल्ली में तलब क्यों नहीं किया। सवाए बयानात के अभी तक भारतीय सरकार से कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया, और वो बयानात भी बड़े वेग हैं। जैसे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह का बयान था कि हमें POK के लिए कुछ करने की जरूरत नहीं है, वो खुद ही हमारे साथ शामिल हो जाएंगे। तो देखिये, कौमों की कुछ सेल्फ रिस्पेक्ट भी होती है, कोई इज्जत नफ्स भी होती है, उसका भी ख्याल रखना चाहिए। तो हमारे लोग अब सोच रहे हैं कि ये इसका क्या मतलब लिया जाए, भारत की सरकार की इस क्रूशल मौके पर खामोशी का क्या मतलब लिया जाए। सिविल वॉर की सी सिचुएशन है, और बजाय इसके कि भारत इस वक्त जो है वो जो प्रो इंडियन यूनियन सेक्शंस हैं उनके साथ फौरी तौर पर मुज़ाकरात और डायलॉग शुरू करता, भारत ने दूसरी तरफ अपना मुंह फेर लिया है। जी मोदी जी इलेक्शन के मोड में हैं, कुछ उम्मीद के इलेक्शन के बाद कहीं ना कहीं इस मैटर को टेकअप किया जाए। इलेक्शन के बाद तो टेकअप करने का कोई फायदा नहीं है, अब वही बात आ जाती है कि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स ज्यादा इम्पोर्टेंट है या देश ज्यादा इम्पोर्टेंट है। और ये मौका अब तकरीबन यूं समझें कि मैं समझता हूं कि ये अब इस हुकूमत के हाथ से। मेरा एनालिसिस ये है कि भारत में कश्मीर के अंदर आज भी टेररिज्म हो रही है, अगरचे भारत ने उस टेररिज्म पे काफ़ी हद तक काबू पा लिया है, उस टेररिज्म के पीछे आज भी पाकिस्तान का हाथ है। और जब टेररिज्म भारत के अंदर अपनी इंतहाओं को छू रही थी, जब कश्मीरी पंडित लाखों की तादाद में कश्मीर को छोड़ कर भागे, तब तो मिलियंस एंड मिलियंस डॉलर का पैसा जम्मू कश्मीर में जा रहा था पाकिस्तान की तरफ से, और असला भी हजारों लाखों की तादाद में बंदूकें जा रही थी। मेरे अपने शो में यहाँ टैग TV कैनेडा के शो में वाजे तौर पर जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के फॉर्मर प्रेसिडेंट फारूक पापा ने कहा था मेरे ही शो में कि हाँ, हमें असला ISI देती थी, साफ कहा था आज से कुछ साल पहले शो में। तो इसमें तो अब किसी किस्म के सीक्रेट की बात भी नहीं। तो आज अमजद अयूब मिर्ज़ा भारतीय हुकूमत से गला कर रहे हैं कि हमें, यानी कश्मीरियों को, पाकिस्तान में बसने वाले कश्मीरियों को भारतीय हुकूमत किसी किस्म का साथ नहीं दे रही। उन्होंने कहा कि ना तो वो UNO के पास जा रही है, ना वो किसी किस्म का एहतजाज कर रही है, ना पाकिस्तानी एम्बेसडर को बुला रही है। तो मेरा ये मौक़िफ़ है अमजद अयूब मिर्ज़ा साहब, भारत की सरकार UNO के पास तो नहीं जाएगी, क्योंकि भारत ने हमेशा इस मसले को बाइलेटरल करार दिया है। हाँ, अलबत्ता पाकिस्तान के एम्बेसडर को या इन्वॉय को वो अपने दिल्ली के ऑफिस में तलब कर सकते हैं, समन कर सकते हैं। खैर, भारतीय हुकूमत क्या करती है ये तो भारत जाने, उनका काम जाने, मगर जो कश्मीरी हैं, जो पाकिस्तान के कंट्रोल्ड कश्मीर में बसने वाले कश्मीरी हैं, वो इस वक्त बेपनाह गुस्से का शिकार हैं, बेपनाह दुखी हैं। और उनका ये कहना है कि हम इस वक्त मदद चाहते हैं दुनिया से। और मैं यहाँ पर यह भी आपको एक पॉइंट दे दूँ कि दो रोज़ से मैं इंटरनेशनल मीडिया पे पाकिस्तानी कश्मीर के हवाले से, पाकिस्तानी कश्मीर के जलने के हवाले से ख़बरें देख रहा हूँ, रिपोर्टें देख रहा हूँ। तो मुझे ये बात समझ आई कि मामला वाकई ही संगीन होगा। अगरचे पाकिस्तान का मीडिया इस पे बहुत कम बात कर रहा है, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया अगर बात कर रहा है, वो चूँकि पाकिस्तान का नेरेटिव आमतौर पर ढोया करता था इंटरनेशनल मीडिया, ये पहली बार है कि इंटरनेशनल मीडिया पाकिस्तानी कश्मीर में होने वाले खून के इस बाज़ार को पेश कर रहा है और इस मंजरनामे को पेश कर रहा है। यहाँ पे मैं चलते चलते एक इम्पॉर्टेंट ट्वीट पिक्चर के साथ जो सलमान अकरम राजा ने अपने ट्विटर अकाउंट पे पेश किया है, वो भी मैं यहाँ पे पेश करूँ। यहाँ पे उन्होंने एक पिक्चर लगाई है, वो मिस मिशाल मलिक की है। मिस मिशाल मलिक यासीन मलिक जो भारत की जेल में कैद हैं,
जो टेररिज्म के चार्जेस उनके ऊपर हैं, कोर्ट ने कन्विक्ट भी किया हुआ है, यासीन मलिक की बीवी हैं और ये पाकिस्तान में बैठ के अकॉर्डिंग टू सलमान अकरम राजा ये बहुत ही पुरतयश किस्म की, बहुत ही अय्याशाना किस्म की ज़िंदगी गुजार रही हैं। और उन्होंने अपनी इस ट्विटर पोस्ट पर लिखा है, पिक्चर मिस मिशाल मलिक की लगाई है कि मिशाल मलिक ने अजीम कश्मीरी रहनुमा यासीन मलिक को हनीमून ट्रैप में फंसा कर शादी रचाई, शोहरत कमाई, वो भारतीय मकबूजा कश्मीर में कैद काट रहा है, ये यहाँ रंगरलियाँ मनाकर कभी वजीर बन जाती है कभी क्या, कश्मीरी आवाम पर मुश्किल वक्त आया, ये मोहतरमा ऐशो इशरत में मसरूफ़ हैं। तो ये इस वक्त पाकिस्तान में सेंटिमेंट्स हैं पाकिस्तान के ऑक्यूपाइड कश्मीर के हवाले से, या जिसको पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर कहता है। सूरत हाल किस तरफ जाती है आने वाले दिनों में, मेरी कोशिश होगी कि मैं पाकिस्तान के ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर से या पाकिस्तान के नाम निहाद आज़ाद कश्मीर से सहाफ़ियों और जर्नलिस्टों को अपने साथ हुकअप करूँ, ये बहुत ही सेंसिटिव सिचुएशन है, उनसे उनकी बातचीत सुनूँ, और उसके साथ साथ आने वाले दिनों में जैसा कि हम सेंसिटिविटी को आगे बढ़ता देख रहे हैं, मैं और पाकिस्तानी जर्नलिस्टों से भी बातचीत करूं और उनकी ओपिनियन लूं। ये सेंटीमेंट सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के नाम निहाद आज़ाद कश्मीर में नहीं है, अब पूरे पाकिस्तान में है। बहुत आखिर में चलते चलते मैं यहाँ पर एक शेर अहमद फरात का उनकी ज़ुबानी लगाना चाह रहा हूँ उनके वीडियो क्लिप में उनकी कर्टिसी के साथ, जिसमें वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में आवाज़ उठाने वाले को किस तरह उठा लिया जाता है। ये अपनी मर्जी से सोचता है, असल में उठाने वाले इतने ज़्यादा मुस्तैद और इतने ज़्यादा वो अपने धुन के पक्के हैं कि ये गज़ल कभी पुरानी नहीं होती, तो ना चाहते हुए मुझे सुनानी पड़ती है। ये अपनी मर्जी से सोचता है इसे उठा लो, ये अपनी मर्जी से सोचता है इसे उठाने वालों से कुछ जुदा है, इसे उठा लो, ये अपनी मर्जी से सोचता है इसे उठा लो, उठाने वालों से कुछ जुदा है, वो बेअदब इससे पहले जिनको उठा लिया था, वो बेअदब इससे पहले जिनको उठा लिया था, ये उनके बारे में पूछता है इसे उठा लो, वो बेअदब इससे पहले जिनको उठा लिया था ये उनके बारे में पूछता है इसे उठा लो। चाहे एक और जुन भी है कि जिन्हें उठाने पे हमने बख्शे मकाम व खिल्लत, जिन्हें उठाने पे हमने बख्शे मकाम व खिल्लत, ये उन सयानों पे हंस रहा है इसे उठा लो।